This is Ritika Kashyap for Heart and Soul. Today we are at the Master of Malls in CP today, and with me is this, well, Rita Gangwani ji. I don't think I need to say anything else. Obviously her name speaks for herself. Ma'am, first of all, a very warm welcome to you, and such a pleasure to have you here on the platform. Thank you. But so, ma'am, I've just heard that you have got a world record. You've become a world record achiever. Yeah. Ma'am, kuch batayengi uske bare mein? Yeah, I have the world record for training the maximum number of contestants for beauty pageants, be it boys, girls, kids, misses, even teenagers. So the overall number of contestants I have trained is me. So they have honored me for personality development, for pageantry, and for life coaching. First of all, a very congratulations. Thank it's an you honor very much. To interview a world record holder on Thank this you. Platform. Thank you. Ma'am, obviously, I have heard you like a godmother to all the people who want to get into pageants, because they lack a lot of self-confidence due to height, looks. There are a lot of things you know about it. So what makes you enlightening them about this issue that they feel so comfortable? You know, they are so different after they have been groomed by you. See, the thing is कि जब चोट लगती है जिसको चोट लगती है उसे ही पता होता है दर्द कहाँ होता है. So I have gone through a lot of discrimination and lot of I was put down for so many ways. So when I meet students, and नानक दुखिया सब संसार, I don't think there's anybody perfect. You know, कोई चलने में अच्छा है, कोई देखने में अच्छा है, कोई बोलने में अच्छा है. So what I actually do is I pinpoint the problem the child is facing, work on that, nabs pakadti hu uski aur usi ke upar kaam karti hu, and then I actually see them turn to the other side. To kahin na kahin I think zindagi mein har ek insaan ko koi aisa insaan chahiye jo aapko haath pakad ke andhere se ujale mein le aaye. So I think somewhere that's what I do. So I'm not the godmother, but I'm either called the dadi or the nani or the pageant girl. Yeah, and that I am already otherwise as well. Okay, you don't look like one to Thank me, you. But obviously I would still call you a godmother. Sorry for that. And जैसे कि आप जानती हैं, I think you've been training some transgenders also. Yes, that's a very another aspect of my world record, that I have trained various aspects. You know, various different profiles. I have trained transgenders. I have trained wheelchair people. I've trained people who are hard of hearing, people who are blind. People who, you know, there are all kinds of the youngest Mr. India, the senior most geriatric Mrs. India. So transgenders, yes, that is one of the areas which I cover, and I think it's an amazing experience, because jo khoobsurti ko wo log samajhte hai na, because they are so much inspired into the world of beauty. To look beautiful, वो पूरा लेंथ एंड ब्रेंथ शान मारते, इतनी रिसर्च करते हैं अबाउट ब्यूटी. एंड आई थिंक एक कॉमन इंसान से कहीं ज़्यादा एक ट्रांसजेंडर को मालूम होता है कि आप अगर देख भी लें तो ट्रांसजेंडर्स, चाहे वो आपके बाल काटने के लिए हो, चाहे आपका ब्यूटी हो, चाहे आपकी डिज़ाइनिंग हो, चाहे आपकी वॉक हो, हर क्षेत्र में जहाँ पर भी ब्यूटी इन्वॉल्व होती वो इन्वॉल्व होते हैं. सो यू कैन इमेजिन इट वॉज टफ फॉर मी टू ट्रेन दैम, बिकॉज दे ऑलरेडी न्यू सो मच. एब्सोल्युटली आई अंडरस्टैंड. वैसे मैं आपकी पूरी जर्नी के बारे में टिटबिट्स तो जानती हूँ, एंड आई एम श्योर इट्स अ वेरी एक्सट्रीमली लॉन्ग जर्नी, बट हर किसी के पास ये शफा नहीं होती कि वो किसी की नब्ज पकड़ सकता है. वी डू फील लॉट ऑफ थिंग्स, वी वांट टू हेल्प देम, बट वी कैन नॉट मेक दैट. नॉट एवरीबडी हैज़ गिवन अ प्लेटफॉर्म, गॉन आउट ऑफ वे. सो हाउ कम यू हैव दिस काइंड ऑफ अ नेचर, वर यू लाइक यू रियली वॉन्टेड टू हेल्प देम राइट फ्रॉम द बिगिनिंग? Or was it something to do with your internal experience? It all actually started from the time when I thought of writing a book. बहुत से बच्चे ऐसे मेरे पास आ रहे थे जो कि पेजेंट्स पे जाना चाहते थे, ब्यूटी वर्ल्ड में जाना चाहते थे, पर उनको सही रास्ता नहीं मिल रहा था. और अगर आप एक्चुअली देखें तो मार्केट में इतने सारे पेजेंट्स हैं, कुछ जेन्यून हैं, कुछ नहीं हैं. तो बच्चे कहीं गलत हाथों में पड़ रहे थे, या उन्हें ये समझ में नहीं आ रहा था कि वो खुद को कैसे प्रिपेयर करें. अमिता सेन जो हमारी फॉर्मर मिस वर्ल्ड है, उसे अप्रोच किया इसके बारे में, किताब क्यों ना लिखी जाए उन बच्चों के लिए जो कि दूर दराज रहते हैं और इस फील्ड में नहीं आ पाते. तो उनके लिए खास एक किताब लिखी गई, और ड्यूरिंग दैट प्रोसेस ऑफ दैट बुक कई बच्चों को जब मैं मिली, देन आई रियलाइज दीज थिंग्स विच वर हैपनिंग इन द इंडस्ट्री. हर एक बच्चे की अपनी जर्नी थी, तो उन सारे एक्सपीरियंस को इकट्ठा करने के बाद ये किताब डिज़ाइन की गई, एंड इट गेव मी अ वास्ट एक्सपीरियंस इनटू दिस वर्ल्ड. ओके, दैट्स नाइस. सो मैम, एक चीज़ और बताइए,
आप जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज में से जो कंटेस्टेंट्स आपके पास आते हैं वो थोड़ा फिर भी इन इट सेल्फ स्टडी वाइज ग्रूम्ड, दे नो टिटबिट्स, जो आप आई एम श्योर आप सिटी बाउंड नहीं रहती हैं, दे मस्ट बी लॉट ऑफ पीपल हु आर फ्रॉम स्मॉल विलेजेस सिटीज यू नो ऑल ओवर इंडिया, दे मस्ट बी अप्रोचिंग यू, सो इज इट डिफिकल्ट टू ट्रेन देम एंड ग्रूम देम, बिकॉज आई थिंक दे लैक मोर ऑफ, अगर मैं आपके सामने लाइक अ विलेज गर्ल खड़ी हूँ और आप एक ग्रूम्ड एक मेट्रोपॉलिटन सिटी गर्ल खड़ी हैं, सो मुझे थोड़ा सा वैसे ही कॉन्फिडेंस मेरा लो जाएगा. आती हैं लो कॉन्फिडेंस के साथ आती हैं डेफिनेटली, बिकॉज जब वो कंपेयर करती हैं खुद को तब उनको ऐसा लगता है, लेकिन जब वो अपनी असली पहचान को पहचानने लगती हैं देन दे रियलाइज कि जो नेचुरल ब्यूटी उनके अंदर है वो हम में नहीं है, जो नेचुरल अदाएं उनके अंदर है वो हम में नहीं है, सो मुझे सिर्फ उनको वो रास्ता दिखाना होता है दैट यू आर डिफरेंट इन योर ओन वे. और फिर हाँ एक जरूर प्रॉब्लम आती है, लैंग्वेज की प्रॉब्लम आती है, बिकॉज कहीं ना कहीं एक गलत धारणा है कि एक ब्यूटी वर्ल्ड में आपको अंग्रेजी आनी चाहिए, बट ये ज़रूरी नहीं है, बिकॉज वर्ल्ड में जितनी भी ब्यूटीफुल गर्ल्स हैं सबको अंग्रेजी नहीं आती और सब अलग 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 देशों से हैं, इट्स नॉट नेसेसरी दे नो इंग्लिश, तो वो अपनी भाषा में बात करती हैं एंड ट्रांसलेटर्स उसको ट्रांसलेट करते हैं, तो ये सबसे बड़ा एक रोड ब्लॉक होता है उनके लिए कि भाई मैं इंग्लिश नहीं बोल सकती तो मैं कैसे करूँगी. बट देन वंस दे आर अवेयर कि इसकी ज़रूरत नहीं है एंड दे जस्ट नीड टू वर्क ऑन देमसेल्व्स, इतनी खूबसूरत होती हैं, नेचुरल ब्यूटीज होती हैं वो, दे जस्ट नीड टू पुट अ लिटल बिट ऑफ मेकअप, दे नीड दैट आर्ट ऑफ लिटल बिट ऑफ मेकअप एंड लिटल वे ऑफ यू नो वॉकिंग एंड लिटल कॉन्फिडेंस इन टॉकिंग. आई थिंक इन जर्नी ऑफ 6 months आई सी देम टर्न द अदर वे एंड आई थिंक एंड देर आर सो मेनी ऑफ देम आई हैव ट्रेंड हु हैव हु आर एक्चुअली डूइंग वंडरफुली वेल नाउ. आई एम श्योर देर इज नो नंबर्स, रिस्ट्रिक्टेड नंबर्स फॉर यू, आई एम श्योर अबाउट दैट. मैंने कई बार आपको बोलते हुए सुना है जो आप अपनी जर्नी के बारे में बताती हैं या अपने एक्सपीरियंस के बारे में, दैट यू डोंट लाइक कंपैरिजंस. यस आई डोंट, दिस इज वन वर्ड आई हैव नोटिस्ड इन योर होल कॉन्वर्सेशंस, दैट यू पर्सनली डोंट लाइक कंपैरिजंस. आई डोंट लाइक कंपैरिजंस, अनफॉर्चुनेटली आई एम वेरी सॉरी टू से दिस वर्ल्ड हैज बिकम कट कॉपी पेस्ट, एवरीबॉडी वॉन्ट्स टू बी यू और आई वॉन्ट टू बी लाइक समवन एल्स, जो कभी हो नहीं सकता, ओरिजिनल हमेशा ओरिजिनल ही रहता है. सो इंस्टेड ऑफ वेस्टिंग योर एनर्जी इन कॉपिंग कटिंग पेस्टिंग अदर्स, बेस्ट इज टू आइडेंटिफाई योर यूनिकनेस एंड आप यूनिक हैं. और दुनिया में अगर जैसे कि सबके फिंगरप्रिंट्स डिफरेंट होते हैं, एवरीबडी हैज सम यूनिक क्वालिटी, सो स्टॉप कंपेयरिंग योर सेल्फ. आपके अंदर जो स्पेसिफिक चीज़ है उसको बाहर निकाल के लाइए एंड पांचों उंगलियाँ बराबर नहीं होती, कोई छोटी है कोई लंबी है कोई मोटी है, बट दे ऑल आर इम्पॉर्टेंट. सिमिलरली इफ there is no one like you, that definitely makes you a designer piece, and I think it's better to be a designer piece than to be a replica. So that is why what I believe in, that find out what is most unique in you, work on it and then move ahead in that. And do you think acceptance plays a very big important part in this comparison? Because certainly when I get up and I look at myself in the mirror, it's like mera ye theek nahi hai, mera ye theek nahi hai, jo ek general ek hota hai वो इतना कैमोफ्लैज कर जाता है जो असली में ठीक होता है. ये आपको मैंने बहुत बार बोलते हुए सुना है कि जैसे लोग देखते हैं कि मेरी हाइट अच्छी नहीं है या मेरी शक्ल अच्छी नहीं है, सो वो एक्सेप्टेंस हमेशा हमें नेगेटिव चीज़ें ही क्यों शुरू करता है देखना. प्रॉब्लम ये है कि हम लोग जब आईने के आगे खड़े होते हैं तो सबसे पहले अपने नेगेटिविटीज़ ही देखते हैं और सुनता भी सबसे पहले कौन है, हम ही सुनते हैं. तो जब आप एक ही चीज़ के ऊपर फोकस करते रहेंगे वो बहुत बड़ी दिखाई देती है. सो मेरा हमेशा यही रहता है कि इंस्टेड ऑफ फोकसिंग ऑन योर नेगेटिव, फोकस ऑन वॉट यू हैव. And when you focus on that, that becomes bigger and bigger and bigger, and that takes you away from your negativity. Or, जैसे मैंने कहा, we are all, you know, perfect in our imperfections. कोई भी इंसान, आप कितनी world की सबसे खूबसूरत lady को भी ले लीजिए ना, वो भी perfect नहीं है. No one is perfect. लेकिन उन्होंने अपनी imperfections को छुपाना या उनको उनको उनकी तरफ से नजर हटा के अपनी perfection की तरफ लेके जाती हैं. सो दैट इज़ वॉट मीट टू डू. हमको सबसे पहले सुबह खड़े होके आईने में सबसे पहले तो यही धन्यवाद देना चाहिए कि मेरे हाथ पैर चल रहे हैं और हम सांस लेते हुए पैदा हुए हैं, नया दिन है, नया शुरू कुछ कर सकते हैं उस दिन के लिए, राधा दिन मेरे नाक अच्छी नहीं है, मेरे बाल अच्छे नहीं है. एंड आजकल हर चीज़ का इलाज है, हर चीज़ आप अच्छी बना सकते हैं, देर आर ऑल थिंग्स अवेलेबल फॉर यू, सो स्टॉप फोकसिंग ऑन दीज थिंग्स. राइट राइट. सो यू आर यू प्रमोटिंग कॉस्मेटोलॉजी? आई एम नॉट एट ऑल प्रमोटिंग कॉस्मेटोलॉजी, बट if it is, if it makes you confidence and you think it's a requirement, go ahead, it is your life. Right. Aapki, it's to each its own. Kisi ko acha lagta hai, kisi ko nahi. Aapki apni zindagi, agar kisi cheez ko karne se aapko lagta hai, aap zyada acche dikhenge, confidence hai,
डेफिनेटली गो अहेड, ये साइंसेज हैं, बनी किस लिए, हमारे लिए तो बनी है. राइट, वेरी ट्रू. नहीं बट आपने देखा होगा आप एक फैशन लाइन में द हाईएस्ट ऑफ व्हाट आई हैव इंटरव्यूड लॉट ऑफ ग्रूमर्स बट इफ आई आस्क देम अबाउट टॉकिंग इंटरेक्टिंग विद पीपल दे स्टार्ट टेकिंग आउट योर माइनस पॉइंट्स. दे थिंक दैट मेक्स देम हायर, यू नो, इफ आई एम सिटिंग विद यू नाइज लाइक आपका ये ठीक नहीं, आपका ये ठीक नहीं, आप इस पर काम करो. I have never seen you pinpointing anybody's because as I said I've gone through it. जब मैं छोटी थी, in fact छोटी तो अभी भी हूँ, मतलब in age. जब मैं age में छोटी थी तो मेरे को भी beauty contest के लिए जाना था और तब उस जमाने में समझ नहीं थी. This was much before ऐश्वर्या and सुष्मिता. So मुझे किसी ने कहा कि वो फलानी फलानी मैडम है, वो आपको सिखाएंगे. और मैं गई तो मेरी हाइट के साथ साथ तुम्हारे दांत टेढ़े हैं, तुम्हारे बालों की कंडीशन ठीक नहीं है, तुम्हारी स्किन का ये ठीक नहीं, वो नहीं. उसने मेरे अंदर से 25 चीजें निकाल के मेरे सामने रख दी. तो जो थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस था वो भी खत्म हो गया. एंड दैट डे आई रियलाइज आई विल नेवर बी अ टीचर हु पॉइंट्स आउट द नेगेटिविटीज बट आई विल ऑलवेज पॉइंट आउट द पॉजिटिविटीज इन यू बिकॉज दैट इज वॉट मेक्स यू ग्रो, नॉट योर नेगेटिविटीज. एंड आई थिंक दैट वॉट मेक्स यू रीटा गंगवानी व्हाट यू आर टुडे. आई एम श्योर अबाउट दैट. Because I have seen you personally also talking and interacting with people. You've given confidence to so many women. I don't get much of an interaction with men, but transgenders, I've interviewed them. And they always mention your name, how comfortable they are about their skin. Absolutely. After being with you. Absolutely. And for that matter, one of my biggest challenge had been Miss Deaf World. You know, this was the girl who couldn't hear anything. You know, bachpan se uske kaan mein, because she was premature, wo sun nahi sakti thi. For me, it was the biggest challenge to train her for Miss World, जबकि वो सिर्फ मेरे lips पढ़ सकती थी. So slow motion में बात करके actions के साथ train किया. And I never actually ever thought, though I gave her the confidence, but somewhere at the back of my mind, I never thought she'll actually be able to achieve it. But she has done it, and now she's become one of the biggest inspiration for people who are physically challenged. So I think you are one of the first ever groomer which I have seen who's gone out of the league, because it's easy to pick up something which is you have no profit no loss situation. You pick up any regular pageant, usko aap groom kariye, usko aapko malum hai you will get 100 of results. But you have gone out of the league, you know, training transgenders. Now then you're talking about deaf and blind, which obviously has a lot of amount of, you know, courage and the effort which you put in. That's true. And I think your children, जो जिनको भी आप train करती हैं, वो effort stage पे बोलता होगा. वो effort stage पे बोलता है. Moreover, I realize कि 10 साल 15 साल बाद भी बच्चे कहीं मिलते हैं और अपने बच्चों को सामने लेके आते कि ये वही मैम थी जिनके बारे में मैं बात करता था. I think उससे बड़ी मेरे लिए there's nothing more satisfying in life than that. So वो जब अपने बच्चे आगे लेके आते हैं, वो आपसे पूछते नहीं है कि मैम तो अभी भी वैसे की वैसे ही हैं, आपके बच्चे हो गए, यू स्टार्टेड लुकिंग ओल्ड एंड यू स्टिल लुक द सेम. एग्जैक्टली, व्हिच आई एम श्योर लॉट ऑफ पीपल मस्ट हैव टोल्ड यू. आस्क मी कि यू आई लुक द सेम, गॉड नोस सिंस हाउ मेनी इयर्स. यस, तो मेरा आंसर यही रहता है कि एक ही चीज करनी है, सुबह उठ के बी पॉजिटिव का कैप्सूल खा लीजिए, आप उम्र भर वैसे ही नजर आएंगे. सो वेयर डू यू गेट दैट कैप्सूल फ्रॉम? इट ऑल कम्स फ्रॉम विद इन यू. ओके. And so can we come and buy it from you if you don't have it? No, everybody can manufacture. The factory is right inside you. Because everybody, you know, Indian females and males, they are like very low on producing and, you know, making that capsule. Abhi aapne bataya ki humne aapko bhi pucha ki cancer patients ke liye we are holding a pageant now. So as you must have seen and known the figures, the cancer is growing. Yeah. Anything for that, what people should do? Well, it's very disturbing. Yeah, I have a lot of people. First thing, I don't call them survivors. I call them conquerors. एक लड़ाई है, एक war है, जिस पे आपने फतह पाई है. So all the cancer patients who have come out of it are the conquerors. And what I have learnt from some of the people in my family who've gone through it is that एडवाइस देने के लिए सब तैयार होते हैं कैंसर पेशेंट को, ये कर लो ये कर लो ये कर लो, लेकिन जब काम करने की बात आती है तो कोई भी साथ में खड़ा हुआ नज़र नहीं आता. एज इट इज़ एक कैंसर पेशेंट बहुत ही स्ट्रेस से गुजर रहा है, नॉट ओनली दैट पर्सन बट उसकी पूरी फैमिली उसे गुजर रही है. सो वॉट वी कैन डू, वी कैन गिव दैम द मेंटल सपोर्ट, वी कैन गिव दैम द सपोर्ट वी कैन एज ह्यूमन बींग्स, रादर देन sympathizing or giving them advice, ye kar lo ye kar lo ye kar lo. A lot of people who go through chemotherapy lose out on their hair and their eyebrows and the skin goes bad and a lot of things happen. So ye ek bahut acha mauka hai inko batane ka ki beauty is not, it's just skin deep,
इट इज़ वॉट इज इनसाइड यू दैट मेक्स यू ब्यूटिफुल. आपकी सोल जिंदा है, आप इस लड़ाई से निकल के एक फौजी की तरह बाहर निकल के आए. आई थिंक दैट इज़ द ग्रेटेस्ट थिंग यू कैन टेल अ कैंसर सर्वाइवर, दैट यू आर ऑल ब्यूटिफुल फ्रॉम इनसाइड.